दोस्तों आज हम नए ट्राइपॉड का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये यूट्यूब के लिए है और ये हमारे अमेजोन वाले भाई साहब अभी तुरंत पहुंचा करके गए। ये देखिए, इसकी अनबॉक्सिंग करने में पहले ही इसमें जो है कि मोबाइल लगाने के लिए स्टैंड आया हुआ है। आगे इसकी अनबॉक्सिंग और करते हैं, हम देखते हैं इसमें और आगे क्या क्या दिया हुआ है। इसमें एक रिमोट भी दिया हुआ है और ये देखिए इसका स्टिक जो है काफ़ी बड़ा, काफ़ी लंबा है। आप खड़े होकर के, आप बैठ करके जैसे भी चाहें आप इस पर वीडियो बना सकते हैं। काफ़ी लंबा है, इसको मैं पूरा खोल रहा हूँ। ये देखिए 3 लेयर 4 लेयर यहाँ पर ओपन होता है और ये अभी मैंने 3 लेयर ओपन किया है। ये देखिए 1 लेयर और ऊपर जा रहा है, ये 4 लेयर होता है। और इस पर देखिए ये कार के रिमोट जैसा इसका भी रिमोट है और इस पर देखिए जो है कि कैमरा 360 डिग्री भी आप इस पर फोटो खींच सकते हैं। और इसका बैटरी आप लोगों को दिखाऊंगा। ये बैटरी देखिए मार्केट में आसानी से आपको मिल जाता है, ख़त्म होने पर आप इसको चेंज भी कर सकते हैं।